नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एसएससी सॉल्यूशन वाले की यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज हम लोग रीजनिंग का पार्ट नंबर 78 करने वाले हैं। अगर आपने दोस्तों इसके पहले के पार्ट नहीं देखे तो उसको जाकर जरूर देख लेना, क्योंकि दोस्तों हर एक पार्ट हमारा चैप्टर है, यूनिक क्वेश्चन है। जैसे आज की क्लास में हमारा नंबर लॉजिक इस प्रकार से क्वेश्चन रहने वाले हैं। यहाँ पे देखो 63 से दोस्तों यहाँ पे 63 हो रहा है, तो सेम इसी प्रकार से दोस्तों यहाँ पे 55 से 55 होगा, लेकिन आपको 55 में ऑप्शन दे नहीं रखा, यानी कि लॉजिक इसमें नहीं लग रही। दूसरे लॉजिक आपका क्वेश्चन हो रहा है। सेम इसी प्रकार से दोस्तों हमारे जो क्वेश्चन नंबर चौथा रहने वाला ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन कह रहे हैं यहाँ पे ऋचा और रुपेश सुमित की दो संतान है। ठीक है, रुपेश के पिता सुमित है परंतु ऋचा सुमित की बेटा नहीं है। अब बेटा नहीं तो बेटी हो सकती है। अब ऋचा सुमित से किस प्रकार संबंधित है ये आपको बताना। तो दोस्तों ब्लड रिलेशन के ऐसे क्वेश्चन आपके सभी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, चाहे आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी करो। सेम इसी प्रकार से दोस्तों यहाँ पे देखो क्वेश्चन नंबर तीसरा रहने वाला है वर्ड एनालॉजी से। कह रहा है मधुमक्खियों को संबंध जिस प्रकार से यहाँ पे भिनभिनाहट से, यानी कि मधुमक्खियां भाई क्या करती है, भिनभिनाहट एक प्रकार की आवाज होती है, यानी कि मधुमक्खियों को संबंध उसकी आवाज से दे रखा। सेम इसी प्रकार से यहाँ पे उल्लू है, तो यहाँ पे उल्लू को संबंध उसकी आवाज से होगा। तो उल्लू आवाज किस प्रकार की करता है आपको बताना होगा। तो दोस्तों आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी करो, एसएससी सीरियल, सीरियल, एमटीएस, सीपीओ, सीडीएस, एसएससी जीडी 2024, एसएससी स्टेनो, सीआरपीएफ, आर्मी, रेलवे, बैंक, ग्रुप डी, अन्यथा आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी करने वाले सभी परीक्षाओं में रीजनिंग में वर्ड एनालॉजी, नंबर एनालॉजी, कोडिंग डिकोडिंग, वेन डायग्राम, लेटर सीरीज, नंबर सीरीज, ब्लड रिलेशन के कॉमन चैप्टर है दोस्तों। ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में हर बार पूछे जाते हैं। 1 से 2 क्वेश्चन हर चैप्टर के यहाँ पे पूछे जाते हैं। ठीक है, 25 से 30 क्वेश्चन आते हैं और भी काफी सारे चैप्टर होते हैं, जैसे कि हमारे काउंटिंग फिगर हो गया, और भी काफी सारे चैप्टर होते हैं, उनको हम पिछले पार्ट में करा रखे हैं। अब इस पार्ट में आज हम आपको इतने चैप्टर के बारे में बात करें। टोटल 7 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे दोस्तों। ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में अक्सर पूछा है, जैसे कि यहाँ पे बोला सही विकल्प का चयन कीजिए, यानी कि दोस्तों जिस प्रकार से 63 से 63 बनना है, तो आप कहते हो भैया 63 में क्या करेंगे, एक ही गुणा करा देंगे। चलो मान लो आपका 63 बन गया, आप जिस 55 में क्या करोगे, सेम लॉजिक से एक ही गुणा कराओ, तुम्हारा 55 ही आना चाहिए ना। लेकिन आपको 55 में तो कहीं ऑप्शन दे नहीं रखा, यानी कि लॉजिक आपका गलत है जो आप सोच रहे हो। अब किसी दूसरे लॉजिक से करेंगे, यानी दूसरा लॉजिक क्या दोस्तों, अगर देखो 63 को क्या करें 6 + 3 लिख दें, और 6 + 3 हमारा क्या होता है दोस्तों 9 होता है। ठीक है, अगर 9 में हम 7 ही गुणा करा दें तो भाई हमको 63 मिल जाएगा। 63 हम क्यों बना रहे हैं, क्योंकि देखो यहाँ पे 63 यहाँ पे हमको दे रखा, तो आपने 63 से 63 इस प्रकार से बना लिया। अभी देखो सेम इसी प्रकार से, अब जरूरी नहीं भाई 63 से यहाँ पे 63 बन गया तो 55 से यहाँ पे 55 बना। देखिए लॉजिक आपको ये लगाना है, लॉजिक क्या लगाना है कि आपने 55 को ऐसे लिखा। अब ठीक है, 5 और 5 को जोड़ लीजिए, तो 5 5 दोस्तों हमारे क्या हो जाएगा 10 हो जाएगा। जिस प्रकार से आपने 63 के 6 3 को जोड़ा 9 हो गया, सेम इसी प्रकार से आपने 55 के 5 5 को जोड़ा आपका 10 हो गया। 10 में भी सेम लॉजिक से आपको 7 ही गुणा करा देंगे, 10 से हमारे क्या हो जाता है 70 हो जाता है, यानी कि क्वेश्चन मार्क वैल्यू दोस्तों सेम लॉजिक से क्या आ जाएगी यहाँ पे 70 आ जाएगी, और आपको ऑप्शन नंबर डी में दे रखा है। बस आपको ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर हो जाएगा। मात्र 2 सेकंड का क्वेश्चन था दोस्तों, बस कैलकुलेशन को ध्यान से देखना था और क्वेश्चन को थोड़ा ध्यान से देखना था। अब सेम इसी प्रकार से दोस्तों हमारा रीजनिंग का जो दूसरा क्वेश्चन है कह रहा है सही विकल्प का चयन कीजिए। अब दोस्तों इस क्वेश्चन को आप किस प्रकार से हल करेंगे, क्या कह रहा है यहाँ पे 7 का रिलेशन दे रखा है 133 से, और 9 का रिलेशन यहाँ पे दे रखा है इससे, मतलब किससे होगी आपको बताना है। तो भाई 7 से 133 कैसे बनाओ, तो भाई आप क्या करो 7 से 33 बनाने के लिए अब देखो जब भी आपको छोटी संख्या से बड़ी संख्या बननी है तो आप गुणे का लॉजिक लगाइए उसमें। ठीक है, या तो क्या करिए उसमें भाग का लगा दीजिए। तो भाई देखो आप भाग अगर 133 में क्या करोगे, देखो हम दोनों तरीके आपको बता रहे हैं। अगर 133 में आप क्या करो 7 की भाग कर दो, ठीक है, तो आपको पता चल जाएगा कि 7 में किसी गुणा करने हैं। तो जैसे आप 7 के भाग 133 में दोगे 7 के नाम 7 हो जाएगा, क्योंकि 7 से 13 पूरा कटेगा नहीं, छोटा होता है। तो भाई देखो 6 बचा। अब 7 में हमारे क्या 63, यानी कि 7 के भाग जैसे आप 133 में दोगे तो आपको 19 आ जाएगा। तो आपको पता चल गया कि 19 में अगर हम लोग 7 की मल्टीप्लाई करते हैं तो भैया हमारा 133 आ जाएगा। ठीक है, यानी क्या हुआ 7 में 19 की मल्टीप्लाई हुई भैया, कुल मिलाकर हमें इतना कहना है कि 7 में 19 की मल्टीप्लाई करो आपको 133 बन जाएगा। ठीक, जब भी आपको बड़ी संख्या मिल जाए और आपको पता ना चले गुणा करके बनाया या भाग करके बनाया कितने गुणा होगा, तो आप क्या करिए डायरेक्टली भाग कर दीजिए, भाग आप आसानी से कर लोगे। जैसे कि आपने 7 के भाग 133 में दे दिया, आपको 19 आ गया। आपको पता चल गया कि हम 7 में अगर 19 की गुणा करा देंगे तो आपका 133 बन जाएगा। अब सेम इसी प्रकार से आपको रूल यही फॉलो करना है। यहाँ पे क्या 9 है, तो 19 गुणा किसमें कराओगे 9 यहाँ पे है। अब सेम इसी प्रकार से 19 गुणा 9 में करा दोगे, यानी जिस प्रकार से आपने 7 में 19 गुणा कराया 133 बना, सेम इसी प्रकार से भाई यहाँ पे 9 है तो 9 की गुणा 19 में करा दो सेम लॉजिक से, तो आपका आ जाएगा 19 में क्या होता है 171, यानी कि क्वेश्चन मार्क वैल्यू दोस्तों क्या हो जाएगी 171 हो जाएगी। तो आप देखो किस ऑप्शन में आपको 171 दे रखा है, तो आप कहते भैया ऑप्शन नंबर सी में हमको 171 दे रखा है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपको दोस्तों यहाँ पे क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं, बस आपको प्रश्न को ध्यान से समझना हो, और ज़्यादा नहीं कि ज़्यादा टफ क्वेश्चन आए, इतने सिंपल से क्वेश्चन आते हैं, बस आपको क्या समझना प्रैक्टिस करनी है। डेली प्रैक्टिस करोगे तो आप क्वेश्चन को आसानी से बना लोगे, हर मुश्किल से क्वेश्चन आपको सरल लगने लगेगा। अब सेम इसी प्रकार से जैसे यहाँ पे बोला सही विकल्प का चयन कीजिए। अब दोस्तों इस प्रकार के क्वेश्चन को हम लोग बोलते हैं वर्ड एनालॉजी का क्वेश्चन। दोस्तों देखिए आप क्या मधुमक्खियों के संबंध भिनभिनाहट से, यानी कि मधुमक्खियां भाई भिनभिनाहट की आवाज करती है। सेम इसी प्रकार से उल्लू किस प्रकार की आवाज करता है, तो आप कहते भैया उल्लू जो होता है हमारी घुघुआहट, यानी कि ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, हिननहाना जो होता है वो घोड़ा करता है, रेगना गधा करता है, आपको पता है, और यहाँ पे पता नहीं तो ऑप्शन को आपको लेना देना ही नहीं, आपको सिर्फ यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। आप गो थ्रू ऑप्शन भी जाते हैं, अगर आपको पता ना तो आप गो थ्रू ऑप्शन भी जाएगा। कभी कभी क्या होता है गो थ्रू ऑप्शन सबको देखने से राइट आंसर मिल जाता है। तो उम्मीद है दोस्तों आप रीजनिंग में इस क्वेश्चन को आसानी से समझ गए। अब इसी प्रकार से दोस्तों हमारा रीजनिंग का जो चौथा क्वेश्चन है कह रहा है ब्लड रिलेशन वाला, कह रहा है ऋचा और रुपेश सुमित की 2 संतान है। देखिए ब्लड रिलेशन में कॉन्सेप्ट हम थोड़ा क्लियर करते हैं। देखो ब्लड रिलेशन में हमेशा क्या करते हो, मेल के लिए आप प्लस कर लेते हो और फीमेल जो होती है लड़की जो होती है उसके लिए माइनस का साइन लेते हैं। ठीक है, दूसरी बात हमारी जो होती है देखो बाकी आपको क्वेश्चन में डिस्कस हो जाएगी। देखो सुमित की 2 संतान है ऋचा और रुपेश, यानी भैया देखो ये सुमित हो गए, हम हिंदी से डिस्कस करते हैं। ठीक है, यहाँ देखो हमने लिखा क्या करा है यहाँ पे सुमित लिख लिया। ठीक है, अब भाई सुमित की 2 संतान है, संतान है तो सुमित के नीचे उसकी 2 संतानें आ जाएंगी। सुमित की संतानें कौन नहीं भाई, तो सुमित की संतान है ऋचा। ठीक, ध्यान देखिएगा ऋचा हो गई और कहाँ हो गई रुपेश हो गई। तो आपने यहाँ सुमित की 2 संतानें लिख ली ऐसे करके, ऋचा और रुपेश, रुपेश प्लस हो गया और ऋचा माइनस हो गई, और सुमित तो बाप है तो यानी प्लस हो जाएगा। ठीक, आपने चिन्ह लगाना जरूरी है क्योंकि आप आगे बड़े सवाल करोगे तो आपको वहाँ पे दिक्कत आएगी। अब बोला रुपेश के पिता सुमित है, यानी कि रुपेश जो है
देखो रुपेश के पिता कौन? सुमित है भाई। तो कह रहा देखो सुमित के पिता रुपेश है या रुपेश के पिता सुमित, बात दोनों एक ही होगी, ठीक है। परंतु ऋचा जो है सुमित का बेटा नहीं। अब भाई बेटा नहीं तो हमको ऋचा नाम से ही पता चल गया ना, लेकिन काफी कभी क्या होता है लड़कों के नाम लड़कियों जैसे होते हैं, तो आपको यहाँ पे खुद क्वेश्चन बोल रहा है। परंतु जो ऋचा है वो सुमित का बेटा नहीं। भाई बेटा नहीं, संतान दोनों इसी की, अब बेटा नहीं तो क्या होगी? बेटी होगी, यानी कि आप माइनस का साइन ले लेंगे ऋचा के ऊपर। आपको तो भैया ऋचा तो डायरेक्टली हमको लड़की लग रही है, तो आप डायरेक्टली लग रही है, लेकिन आपको प्रश्न जब दे रखा है हर एक बात प्रश्न में दी जाएगी, बस आपको प्रश्न समझ के यहाँ पे आंसर निकालना है। तो आपने इतनी कंडीशन लिख ली, बोला था ऋचा और रुपेश की दो, सुमित दो संतान है, सुमित की दो संतान है ऋचा और रुपेश है। तो सुमित भैया ये हो गए दो संतानें इसकी, ऋचा और रुपेश हो गए। अब इसमें आपको बता दिया कि रुपेश लड़का हो गया और ऋचा जो होगी लड़की होगी। अब बोला ऋचा सुमित से किस प्रकार संबंधित है, यानी कि देखिए अब ऋचा और रुपेश से किस प्रकार संबंधित हो? रुपेश से नहीं, ऋचा सुमित से, यानी कि ये भैया ऋचा हो गई और ये देखो सुमित हो गया। तो भाई ऋचा अगर सुमित का ऋचा से संबंध पूछे तो उसका पिता हो जाएगा, यानी कि पापा हो जाएगा। लेकिन जब हम पूछे ऋचा का सुमित से क्या संबंध है, तो भाई ऋचा सुमित की क्या लगेगी? बेटी लगेगी। ऑप्शन नंबर आपके यहाँ क्या हो जाएगा? सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद है दोस्तों आप रीजनिंग में ब्लड रिलेशन के इस क्वेश्चन को आसानी से समझ गए होंगे। मात्र 5 सेकंड का क्वेश्चन था दोस्तों, कितना भी टफ क्वेश्चन है ब्लड रिलेशन क्वेश्चन आसानी से बना लेंगे। इसका चैप्टर मैं आपको बिल्कुल बेसिक से कराने वाला हूँ, तो आप वीडियो को हर पर डे आया करिए, वीडियो को देखा करिए, आपको पता चल जाएगा। अब से इसी प्रकार जैसे कि यहाँ पे बोला है सही वेनारे का चयन कीजिए, यानी दोस्तों यहाँ पे वृक्ष है, यहाँ पे हाथी है, यहाँ पे पशु है। अब आपको पता होना चाहिए वृक्ष हाथी पशु के बीच कैसा वेन डायग्राम बनेगा। जब तक आप दोस्तों वेन डायग्राम को पता नहीं होगा तब तक आप वेन डायग्राम क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व ही नहीं कर पाओगे। क्या तरीका लगने वाला है इसमें, तो आप ध्यान से थोड़ा क्वेश्चन को देखेंगे। देखिए वृक्ष हाथी, तो आप जानते हो कि वृक्ष हाथी और पशु क्या होता है? दोनों एक ही कैटेगरी में आती है। यानी जो पशु क्या होती है? पशु एक प्रकार की होती है हमारी कैटेगरी। अब पशु के अंदर क्या आता है दोस्तों? पशु के अंदर आता है हमारा हाथी, यानी कि हाथी हमारा इस प्रकार से आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हो गया? वृक्ष हो गया। तो भाई वृक्ष हमारा बिल्कुल इस प्रकार से अलग आएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर दोस्तों आपका बी यहाँ पे सेटिस्फाई कर रहा है, और आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। करेक्ट आंसर क्यों? और आप समझ गए होंगे, समझ इसलिए गए होंगे भाई देखो पशु और हाथी, भाई पशु जो एक क्या होती है? एक वर्ग होता है, ठीक। पशु के अंदर सब कुछ आ सकता है, घोड़ा हाथी कुछ भी आता है, सारे जानवर आ सकते हैं। लेकिन जो हमारे यहाँ पे क्या होता है? वृक्ष होता है। वृक्ष हमारा बिल्कुल अलग कैटेगरी में आता है, तुम्हारे यहाँ पे क्या हो जाएगा? वृक्ष अलग हो जाएगा। अब सेम इसी प्रकार से रीजनिंग को जो आप देखो अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ कह रहे हैं यदि किसी सांकेतिक भाषा में कुमार को KUMAR कुमार है दोस्तों, कुमार को क्या लिखा जाता है? यहाँ पे J, ठीक है, TLZQ लिखा जाता है। तो सेम उसी भाषा में शंकर यानी कि SANKAR को क्या लिखा जाएगा, ये आपको बताना। दोस्तों ऐसे क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं, चाहे किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी करो, हर बार परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, ठीक है। अब इस क्वेश्चन को आप लोग किस प्रकार से करेंगे, तो आपको कुछ नहीं करना, प्रश्न को ध्यान देखेंगे। बोल रहा है यदि किसी सांकेतिक भाषा में कुमार यानी जिस प्रकार से KUMAR से यहाँ पे JTLZQ बनना है, सेम उसी भाषा में आपका यहाँ पे SANKAR से यहाँ पे आपके ये अक्षर बनेंगे। तो कैसे बनाएंगे, तो आपका तरीका क्या होता है सवाल करने का? जब भी आपको कोडिंग डिकोडिंग की या नंबर सीरीज या नंबर सीरीज बोला लेटर सीरीज या लेटर लॉजिक ऐसे क्वेश्चन मिल जाए, तो आपको देखो आपको कुछ समझ में ना आए और आपका देखो यार विपरीत अक्षर से ये सवाल लॉजिक नहीं लग रहा, ठीक है। आप क्या करो, जब भी आपका अलग अलग अक्षर बने तो आप क्या करो, पहले अक्षर की तुलना पहले अक्षर कर लो। यानी कि देखो यहाँ पे K से J कैसे बनना, ठीक है दोस्तों, U से यहाँ पे T कैसे बनना, ये आपको देखना है। तो आप देखिए आप क्या बनाएंगे भैया, यहाँ पे K से बना लेंगे J। तो भाई K से J कैसे बनाएंगे, तो आप जानते हो देखो K के पीछे क्या आता है, तो भाई K के पीछे आता है हमारा J। यानी कि आप ऐसे भी कह सकते हो कि भाई हमारी K की प्लेस वैल्यू क्या होती है, भाई K की प्लेस वैल्यू हमारी होती है 11 और J की प्लेस वैल्यू दोस्तों हमारी क्या होती है 10 होती है, ठीक है। यानी कि 11 से क्या हो रहा है 10 हो रहा है, तो भैया आप कह दो कि K से J बनना माइनस वन करके, आपको प्रश्न में ही सारी चीजें मिल जाएंगी, बस आपको डिस्कस कर रहे हैं बिल्कुल बेसिक से। थोड़ा टाइम जाएगा लेकिन हर क्वेश्चन को आप इस क्वेश्चन को समझ जाएंगे तो आप रीजनिंग कोडिंग कोडिंग हो या नंबर सॉरी लेटर लॉजी या लेटर सीरीज क्वेश्चन हो, आप आसानी से बड़े क्वेश्चन को सॉल्व कर लोगे, ठीक है। अब यहाँ पे देखो U दे रखा है, यानी कि U को संबंध यहाँ पे T से निकालेंगे। तो भाई देखो T के पीछे क्या आता है, अब यहाँ पे देखो पीछे नहीं आ रहा, देखो यहाँ पे U है यहाँ पे T है, यानी कि U की प्लेस वैल्यू देखो, आप प्लेस वैल्यू से समझ लीजिए ना, क्योंकि U की प्लेस वैल्यू हमारी 21 होती है और T की प्लेस हमारी क्या होती है 20 होती है। यानी कि यहाँ पे क्या हो रहा है -1 हो रहा है, ठीक है, तुम्हारा माइनस हो गया। यहाँ पे M हो रहा है, यहाँ पे क्या हो रहा है L हो रहा है। तो M के पीछे क्या आता है, तो भाई आप कह दोगे M के पीछे क्या आता है L आता है, क्योंकि L के बाद क्या आता है M आता है। यानी कि देखो M की प्लेस वैल्यू हमारी क्या होती है दोस्तों 13 होती है और L की प्लेस हमारी होती है 12, यानी कि 13 से 12 और कुल मिलाकर हमारा क्या हो रहा है यहाँ पे तीसरे अक्षर से तीसरे अक्षर में क्या हो रहा है -1 हो रहा है। हम क्या करेंगे, तुलना कर लेते हैं, पहले अक्षर की तुलना पहले अक्षर से, तीसरे की तुलना तीसरे अक्षर से और चौथे की चौथे से। अब यहाँ पे A है, अब यहाँ पे A पे से Z हो रहा है, यानी कि A से Z हो रहा है, A का विपरीत अक्षर यहाँ पे नहीं दे रखा है, यहाँ पे A से Z भाई माइनस में जा रहा है, विपरीत अक्षर नहीं बोलेंगे, बोल सकते हो लेकिन यहाँ पे विपरीत अक्षर में कहीं मिला नहीं, तो विपरीत अक्षर का लॉजिक यहाँ जबरदस्ती नहीं लगा देंगे, ठीक है। भैया यहाँ पे A से क्या हो रहा है Z हो रहा है, देखिए यहाँ पे चौथे से चौथे अक्षर में, तो यानी कि A से Z हो रहा है, तो अब कह दो भैया माइनस हो रहा है, क्योंकि A के पीछे क्या था Z आता, यहाँ पे R है, यहाँ पे Q है, तो Q के बाद क्या था भैया, तो Q के बाद आप बोल दोगे R आता है, लेकिन आपको यहाँ और R पहले दे रखा है। आप ऐसे भी कह सकते हो कि R की प्लस हमारी दोस्तों 18 होती है, Q की प्लस दोस्तों हमारी क्या होती है भाई यहाँ पे 17 होती है, यानी कि 18 से क्या हो रहा है 17 हो रहा है, -1 हो रहा है, कुल मिला के हमारे इसमें प्रत्येक अक्षर में क्या हो गया -1 हो गया, ठीक है। अब यही लॉजिक आपको यहाँ पे संकर में लगा देना, यानी कि S में क्या करो -1 करो, A में -1 करो, N में -1 करो, K में -1 करो, A में -1 करो, R में -1 करो। तो भाई देखो S की प्लस हमारी क्या होती है, देखिएगा हर एक कलर से देखिएगा आप
लाल कलर से देखिए, एस की प्लेस हमारी क्या होती है 19 होती है, 19 में -1 करो तुम्हारे क्या आता है दोस्तों 18 आता है, 18वें स्थान पे दोस्तों हमारे क्या आता है आर आता है, यानी पहले से आपका आर हो जाएगा। यहाँ पे ए है, ए में अभी आपने -1 किया था तो आपका क्या है जेड आया, तो आप जेड ऐसे लिख दोगे ठीक। अब यहाँ पे एन है, तो एन में जैसे आप -1 करो तो अब पता है आपको पता है कि एन की प्लेस क्या होती है, भाई एन की प्लेस होती है हमारी 14 ठीक है। अगर आप वैसे माइनस नहीं कर पा रहे तो ऐसे भी कर लीजिए, दोनों तरीके से आपका आंसर से माना। अब देखो यहाँ पे एन है 14, 14 में -1 करो 13 आएगा, और 13वें स्थान पे दोस्तों हमारे क्या आता है एम आता है, तो आप ऐसे भी बोल सकते हो आपके तो भैया एन के पीछे हमारा एम आता है -1 हो रहा है। सेम इसी प्रकार से यहाँ पे के में -1 करो तुम्हारा दोस्तों क्या आ जाएगा जे आ जाएगा ठीक है, जो कि आप ऊपर कर चुके हो अभी। यहाँ पे ए में -1 करो तो जेड आ जाएगा, आर में -1 करो तो दोस्तों हमारे क्या आएगा यहाँ पे क्यू आ जाएगा ठीक है। ये सारे सर कुल मिला के आधे सर आप इसके निकाल ही चुके, तो आपका यहाँ पे कोड बन गया आर जेड एम जे जेड क्यू, यानी कि आर जेड एम जे जेड क्यू, आर जेड एम जे जेड क्यू, आर जेड एम जे जेड क्यू। आपको देखिए ऑप्शन नंबर बी में दे रखा, आपको ऑप्शन में ध्यान से देखना है। अब देखो यहाँ पे वाई क्यू दे रखा था, यानी कि ऑप्शन नंबर ए गलत हो जाएगा, आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। उम्मीद है दोस्तों आप रीजनिंग ब्लड रिलेशन के इस क्वेश्चन को आसानी से समझ गए। अब इसी प्रकार से हम लोग क्या करेंगे, रीजनिंग का जो हमारा आखिरी क्वेश्चन और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, और इस पर क्वेश्चन आपके एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं। नंबर सीरीज के हर एग्जाम में 1 से 2 क्वेश्चन आते हैं, टफेस्ट क्वेश्चन आते हैं। अब देखो इस क्वेश्चन हमारा कौन सा लॉजिक लग रहा है, पर जब भी आपकी सीरीज कैसे क्वेश्चन मिल जाए आप क्या करो, सीरीज को ध्यान से भैया देखो, यानी कि यहाँ पे क्या हो रहा है 7 से 15 हो रहा है, 15 से 32 हो रहा है, 32 से यहाँ पे 67 हो रहा है, 67 यहाँ पे क्या होगा आपको बताना है ठीक है। तो देखिए आप चीज में पहले देखा आपने सीरीज में ध्यान से देखा, यहाँ पे 7 से क्या हो रहा है 15 और सीरीज हमारी बढ़ते हुए क्रम में जा रही है, यानी कि प्लस में जा रही है ठीक है, पूरी सीरीज प्लस में जा रही है। अब उसके बाद दूसरा लॉजिक क्या है, तो आपने ध्यान से देखा होगा यहाँ 7 से क्या हो रहा है 15 हो रहा है, तो आप मन में आपके दिमाग आया होगा भाई 7 में क्या करो 2 की गुणा कर दो और उसमें 1 जोड़ दो, आपका 15 बन जाएगा, आपको तो 15 बनना है। लेकिन सेम इसी पैटर्न के आधार पर आप देखो 15 से 32 गए, तो आपने देखा है 15 का 2 गुना के आसपास जा रहा है 32, यानी कि क्या करो 15 में 2 की गुणा कर दो और इसमें क्या करो 2 जोड़ दो, क्योंकि 15 दूनी दोस्तों हमारा 30 होता है ठीक है, और 30 में 2 जोड़ेंगे हमारा 32 बन जाएगा ठीक है। तो आप इसको लॉजिक समझ में आया क्या हुआ, देखो सीरियल से हमारी गुणा हो रही 2 की और जुड़ा क्या 1 के बाद 2 जुड़ गया, यानी कि आप देखो 32 यहाँ पे क्या हो रहा है 67 हो रहा है, तो देखो 32 में भी क्या करो 2 की गुणा कर दो, 32 दूनी दोस्तों हमारे क्या हो जाएगा 64 हो जाएगा। 64 में क्या जोड़ दो 3 जोड़ दो, 3 क्यों जोड़ रहे हैं, क्योंकि देखो भैया सबसे पहले हमने 1 जोड़ा, 1 के बाद हम जोड़ेंगे 2, 2 के बाद जोड़ेंगे हम 3, तो जैसे हम 64 में 3 जोड़ेंगे यहाँ पे तुम्हारा क्या आ जाएगा दोस्तों 67 आ जाएगा ठीक, आपका 67 यहाँ बन गया। अब बात है भैया क्वेश्चन मार्क की वैल्यू कैसे बनानी, तो भाई कुछ नहीं करनी, तो यहाँ पे 67 हमने खा लिया, लॉजिक क्या था पैटर्न क्या था भाई 67 में क्या करनी 2 की गुणा करनी है, जोड़ोगे क्या यहाँ पे 4 जोड़ो, क्योंकि इसके पीछे हमने 3 जोड़ा था 2 की गुणा करने की, यानी कि 2 सब में कॉमन है। अगर आपको 15 बनाना है तो 7 में 2 की गुणा करो 1 जोड़ दिया, 15 में आपसे 25 बनाना था आपने 15 में 2 की गुणा कर दी 2 जोड़ दिया ठीक है, 32 में आपने 2 की गुणा करके 3 जोड़ दिया 67 बन गया। सेम इसी प्रकार से भाई 67 में 2 की गुणा करो तो 67 दूनी हमारे का तो 2 सत्ते में होगा हमारे 14 ठीक है, 2 से 12 13 134। अब 134 में आपको जोड़ना क्या है 134 में आपको जोड़ना 4, यानी कि 138 आपका बन जाएगा, यानी क्वेश्चन मार्क की राइट वैल्यू क्या हो जाएगी दोस्तों यहाँ पे 138 हो जाएगी, और आपको ऑप्शन नंबर ए में दे रखा है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए दोस्तों आपका क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब बात आती है भैया 281 कैसे बनाए, क्या तरीका रहने वाला है, तो भाई देखो अभी 138 आपने निकाल लिया, भाई 138 में क्या करोगे 2 की गुणा कराओगे, सेम लॉजिक, क्योंकि हर संख्या में 2 की गुणा करानी है। अगर आपको 67 यहाँ पे 138 बनाना तो आपने क्या करी 67 में 2 की गुणा कराई 4 जोड़ा, 4 क्यों जोड़ा आप समझ गए होंगे। अब देखो 4 के बाद क्या जोड़ेंगे 5 जोड़ेंगे, यानी कि 38 में 138 में 2 की गुणा करो, जो है उसमें 5 जोड़ दो, यानी कि 2 हो गया हमारा 16 ठीक है, 2 3 6 7 हो गया और 2 1 हो गया 276 हो गया, 5 जोड़ेंगे तो हमारे क्या हो जाएगा 276 और 5 मारो तो हो जाएगा 281, जो कि देखो आपको सीरीज में आगे दे रखा है, यानी कि सीरीज में हमारा क्या लग रहा है सेम लॉजिक लग रहा है। और दोस्तों इस लॉजिक पर आधारित क्वेश्चन आपके एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं, तो आपको हर प्रश्न को नंबर सीरीज को ध्यान से देखना। अगर आप 20 से 30 क्वेश्चन कर लेते हो, दोस्तों ने पिछले 50-60 पार्ट करा रखे हैं, अगर हर पार्ट को देखें तो उसमें नंबर सीरीज के आपको 1 से 2 क्वेश्चन मिलेंगे, और हर क्वेश्चन में अलग लॉजिक लगता है, हर क्वेश्चन में कोई कभी कभी क्या होता है रिपीट हो जाता है, लेकिन नंबर सीरीज दोस्तों अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे कि हमने आपको पहले वीडियो में डिस्कस करके बता दिया था कि आज की वीडियो में हम इस प्रकार के चैप्टर की बात करने वाले हैं, और दोस्तों सभी चैप्टर हमारे महत्वपूर्ण होते हैं, सभी परीक्षाओं में बार बार पूछे जाते हैं। तो मिलते हैं रीजनिंग के नेक्स्ट पार्ट में दोस्तों, वीडियो पसंद आए चैनल को लाइक करके सब्सक्राइब करके शेयर कर दीजिएगा।